नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं वेजी टेक्निकल। आज आपसे बात करने वाले हैं माइक्रोफोन के जो साउंड प्रॉब्लम आते हैं उसके बारे में क्या सॉल्यूशन है, हम बात करते हैं। फिलहाल मेरे पास एक फ़ोन है जो कि मैं अपने माइक्रोफोन है जो कि लैपटॉप में कनेक्ट करता हूं तो उसमें दिक्कतें आती हैं, वॉइस कैप्चर नहीं कर पाता है। तो उसको आज मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा किस तरह से। ये देख सकते हैं मेरे पास बोया का माइक है जो कि आपको 1100-1200 रुपये में मिल जाता है इंटरनेट पर आराम से। बोया का ये ऑन है, देख सकते हैं। इसको मैंने फ़िलहाल यहाँ पे मैं कनेक्ट करता हूँ अपने लैपटॉप पे। यहाँ पे मेरे पास 3.5 का जैक है जो कि एक ही जैक है जिसके अंदर की माइक्रोफोन और वॉइस रिकॉर्डिंग या फिर ईयर प्लग ईयर वगैरह जो भी सारी चीज़ें इसमें ही लगती हैं। तो एक ही 3.5 mm का जैक है लैपटॉप में। जैसे ही मैं लगाता हूँ तो मुझसे पूछता है कि कौन सा डिवाइस आपने कनेक्ट कर लिया है। तो मैं बोलता हूँ इसको माइक इन है। ठीक है, माइक इन करके ओके करता हूँ। चलिए, मेरा बोया माइक तो कनेक्ट हो गया है और देख सकते हैं आप लोग कि ये ऑन है। इसको मैंने ग्रीन मोड पे कर दिया है। जब ये ऑन हो गया है तब मैं इसको जब यहाँ पे इसको मेरे पास इसको मैं कंट्रोल पैनल में ले जाके आपको दिखाता हूँ। कंट्रोल पैनल में जाइए। ठीक है, कंट्रोल पैनल में आप आ गए। इसमें आपको जाइए हार्डवेयर एंड साउंड्स में। हार्डवेयर एंड साउंड्स में जाएंगे तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे साउंड का ऑप्शन। ठीक है, साउंड में आप जाएंगे तो ये क्योंकि मेरा रिकॉर्डिंग डिवाइस है तो मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग डिवाइस में जाऊँगा। तो रिकॉर्डिंग डिवाइस में जैसे ही आप जाते हैं तो मेरा माइक्रोफोन चालू है तो मैं इसमें बोल के कुछ दिखाता हूँ, देखते हैं आवाज़ आता है कि नहीं आता है। जैसे मैं बोल ही रहा हूँ, हेलो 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 हेलो। देखिए, इतना मैं फूंक रहा हूँ फिर भी उसमें जो है एक बार आ रही है। काफ़ी दिक्कत है, माइक्रोफोन जो है मेरा डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है अच्छे से ऑडियो। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? ये मेरे पास बोया का माइक है, हो सकता है आपके पास कोई भी माइक हो। तो एक्चुअल प्रॉब्लम इसमें आती है, ये मेरा पुराना जो पीसी था तो उसके अंदर 2 जैक थे तो उसमें तो चल जाता था, लेकिन इसमें नहीं चल रहा जिसमें एक जैक है। तो इसके लिए क्या सॉल्यूशन है? अगर आपके पास भी सेम प्रॉब्लम है तो वीडियो को आगे देखिए, अगर नहीं है तो भी देखिए। इसमें हो सकता है आपका भी कोई माइक्रोफोन का प्रॉब्लम है, साउंड का माइक अच्छा है, दूसरे के पीसी में चल रहा है, आपके पीसी में नहीं चल रहा है, तो क्या कर सकते हैं। तो उसका एक सॉल्यूशन है दोस्तों, ये मैंने एक लेकर आया हूँ जो कि साउंड एडेप्टर है, जो कि यूएसबी पोर्ट वाला है। कभी भी याद रखिए कि यूएसबी पोर्ट सारी चीज़ों को काम करता है। तो यूएसबी पोर्ट वाला कोई भी साउंड एडेप्टर ले आइए। ये आपको बहुत सारे वेबसाइट्स पे आराम से मिल जाएगा। 150, 300, 400, 500 की रेंज में मिलता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ जाऊँ तो आप देख सकते हैं, जैसे बोया यूनिवर्सल पे जाएंगे तो बोया के इसमें जाएंगे तो बोया के बहुत सारे माइक है। हो सकता है आपके पास ये माइक हो, कुछ भी हो। मेरे पास दूसरा वाला माइक है। तो आपको क्या करना है, ये एक डिवाइस है जो कि आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। इसका नाम है टेराटेक USB 2.0 साउंड कार्ड एडेप्टर। ठीक है, तो इस साउंड कार्ड के बहुत सारे एडेप्टर्स आते हैं। आप इंटरनेट पे जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ में ऑप्शन आएगा आपको TRS-2 TRS एडेप्टर। अगर यही भी प्रॉब्लम आपको कहीं आ रही है कि TRS-2 TRS एडेप्टर, क्योंकि हो सकता है कि ये आपका जो माइक्रोफोन हो इसके अंदर ये 4 जो दिख रहे हैं डॉट्स, 4 फेज़ है, 1 2 3 4। ठीक है, तो इसको TRSS कहते हैं। हो सकता है आपके मोबाइल में TRS चले जिसमें 3 ही पॉइंट हो। यहाँ पे 1 2 3 4 कनेक्टर पॉइंट है, तो 3 वाले में हो सकता है काम आ जाए। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं 3 वाला है ना, 1 2 3 फेज़ है। तो ऐसे में TRSS-2 TRS एडेप्टर लगता है। हालांकि टेक्निकल टर्म है, आपको अगर नहीं मालूम है तो आप सिंपल से काम करिए। ऐसे USB वाला जो भी है साउंड एडेप्टर जिसमें लिखा हो कि साउंड एडेप्टर, जी हाँ दोस्तों, याद देखिए साउंड कार्ड ऑडियो एडेप्टर। ठीक है, ये आपको बहुत सारे वेबसाइट से मिल जाएगा। अगर आप जैसे TRS-2 ये लेते हैं तो ये आपको 500, 600, 1000 रुपये तक मिलता है अलग अलग कंपनी का। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है ये, आप ले लीजिए टेराटेक। इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा बाय करने के लिए। तो ये 250-60 रुपये, बहुत सारे वेबसाइट पे दूसरे ब्रांड्स के भी आता है, आप उसको भी ले सकते हैं। मैं कोई इसको स्पेशल स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ। TRSS एडेप्टर ये ले लीजिए और इसको फिर लगाइए। आप देखिए मैं क्या करें, एकदम सिंपल सा मेथड है। मैं इसको लेता हूँ, ये USB वाला पार्ट जो है, USB वाला पार्ट इसको लगा देता हूँ मेरे USB पोर्ट में। मेरा USB पोर्ट है, ये मैंने USB पोर्ट में लगा दिया। जैसे USB पोर्ट में लगाता हूँ, यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस आते हैं। पहली बार आप लगाएंगे तो वो इंस्टॉल हो जाएगा। आप इंटरनेट अगर ऑन रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। ये आपका जो है कनेक्ट हो जाता है ऑटोमेटिकली। मेरा ऑलरेडी कनेक्ट हो गया, इसलिए कुछ दिखा नहीं रहा है। तो काम करना, ये जब आप लगा दिए, देख सकते हैं मेरे USB पोर्ट से लगा हुआ है। तो ये जो पोर्ट है, ये ग्रीन वाला आप लोगों को पता है कि ये गाने सुनने के लिए काम आता है, और ये येलो वाला जो है ये माइक इन के लिए, माइक इन है। तो मैं क्या करता हूँ,
मेरा सिंपल सा जो बोया का पार्ट है, बोया का जो जैक है, अब मैं इसमें कनेक्ट कर दे रहा हूँ। सिंपल सा आप लोग देखिए, ये जो है मैं येलो वाले पार्ट में कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये मैंने येलो वाले पार्ट में कनेक्ट कर दिया। यह दोस्तों ये कनेक्ट करिए, थोड़ा सा इसको डिवाइस को संभालिए, हालांकि मजबूत दिख रहा है लेकिन भरोसा नहीं है। अब ये जो है आपका साउंड एडिटर की तरह, प्राइमरी की तरह काम करेगा। अब आप यहाँ पे आइए और जाइए कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल में जाना है, सेम हार्डवेयर एंड साउंड्स में जाना है, आपको जाना है फिर से सेम चीज़ में, साउंड में, और आपका जो रिकॉर्डिंग डिवाइस आप देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी आपको ये माइक्रोफोन यूएसबी ऑडियो डिवाइस आ गया। अगर नहीं है तो राइट क्लिक मार के आप उसको अनेबल डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है, तो आराम से आ जाता है। तो ये अगर ये बाय डिफ़ॉल्ट डिवाइस होना चाहिए आपका, ये करिए और कोई कॉन्फ़िगरेशन वगैरह में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये उठाइए और आपका माइक लीजिए। अब आप माइक सिंपल सा उठाइए और इसमें जो है ये देखिए माइक्रोफोन। अब मैं बोलता हूँ इसके अंदर, हेलो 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 हेलो, देख सकते हैं। तो अब बार जो है पूरा रेज होकर आ रहा है। यहाँ पहले तो एक सिंपल सा दिख रहा था, अब जो है फूकने पे देखिए पूरा भर जा रहा है। तो ये आपका काम करता है साउंड एडिटर। तो ये होने के बाद मैं अपने सिंपल से ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ, बहुत अच्छी रिकॉर्ड भी हो रही है। अब आवाज़ ये देखिए फूकने पे पूरा 100% भर जा रहा है। लेकिन ये याद रखिए, जब आप इसको लगा देंगे साउंड एडिटर, तो आपका जो 3.5 mm का जैक है वो काम करना बंद कर देगा। और ये जो है अब इसमें से ही आपको साउंड लगा के भी सुनना पड़ेगा। तो इसी रिकॉर्डिंग करते समय आप लगाइए, बाद में निकाल दीजिए, तो आपका 3.5 mm जैक जो है फिर से काम करना लगेगा। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। कुछ और प्रश्न रहेंगे तो वो लगा के आप मुझे कमेंट्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। मैं कोई टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट नहीं हूँ माइक के बारे में, बट क्या है जो मैंने ट्राई किया है, ट्रायल एंड एक्सपेरिमेंट में लाया मैंने और ये सक्सेस हो गया, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ, सब आपको अच्छा लगेगा। वेजी टेक्नोलॉजी देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। अगर आपको भी दोस्तों लगता है कि ये आपके लिए काम किया तो वीडियो को लाइक शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिनके पास ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। वेजी टेक्निकल देखने के लिए धन्यवाद और थैंक यू।